सुंदरबन में लालू चिड़िया अपने 2 नन्हे बच्चों के साथ रहती थी। रोज दाने ढूंढ कर लाती और प्यार से उन्हें खिलाती थी। गर्मी बढ़ी तो जंगल में पानी की कमी महसूस हुई। टीना कोयल आराम करती रही, जबकि लालू सबके लिए पानी खोजने निकल पड़ी। लालू को एक जादुई पेड़ मिला, जिसके तने से मीठा पानी टपक रहा था। वह रोज थोड़ा थोड़ा भरकर सबको पिलाने लगी। लालच में टीना ने ज्यादा पानी लेने की कोशिश की। पेड़ नाराज हो गया। आसमान काला छाया और तेज बारिश शुरू हो गई। बारिश में टीना का घोंसला बहने लगा। लालू ने अपने पंखों से उसे और उसके बच्चों को बचा लिया, सबको सुरक्षित जगह पहुंचा दिया। बारिश के बाद पेड़ ने लालू को आशीर्वाद दिया, सीख, नेक काम का फल अच्छा मिलता है और लालच हमेशा नुकसान देता है। अगर कहानी पसंद आई, बच्चों संग सुनाइए और शेयर करें, और ऐसी नैतिक कहानियों के लिए फॉलो करें प्यारी सीख, रंगीन दुनिया।